Hello student, in today's lecture we are going to discuss about the construction practices and software deployment. In the previous lecture we have discussed about the communication principles, planning principles and modeling principles. Modeling phase having the two classes. First one is analysis modeling and next one is design modeling. So we have discussed about analysis principle and design principles also. So now remaining two phases, construction and software deployment principles, we are discussing in the today's lecture. These are the department vision mission. These are the departmental PUs, that means program PUs. Basically there are three PUs of our computer program. Learning outcome: after completion of this lecture, students will be able to understand the construction practices and software deployment. Prerequisites: software engineering practices, its importance and core principles of software engineering. These are the prerequisites for the today's lecture. So now the next phase is construction practices. The construction activity encompasses a set of coding and testing tasks. अगर हम यहाँ पे construction की बात करेंगे तो construction में दो चीजें perform होगी. First one is coding and after coding is testing. That lead operational software that is ready for the delivery to the customer or the end user. The initial focus of testing is at component level called a unit testing. Other levels of testing include integration testing conducted as the system is constructed, validation testing that assesses whether the requirement have been met for the complete system, and acceptance testing that is conducted by the customer in an effort to exercise all the required features and functions. So initially level pe jo testing perform hoti hai usko hum bolte hain unit testing. Unit is nothing but the single module. After testing each and every module individually, isko hum unit testing bolte hain. We are going for the integration testing. Integration testing mein kya hota hai, we are test more than one module together. Isko hum bolte integration testing. Validation testing means what? That assesses whether the requirement have been met for the complete system. That means there are VNV model. We have discussed about VNV model. So VNV model मतलब क्या था? Verification, validation. तो validation means what? कि exactly जो software को हमने design किया हुआ है वो हमारे requirement को meet कर रहा है या नहीं. ये हमको अगर चेक करना है तो उसके लिए हमको परफॉर्म करना पड़ेगा टेस्टिंग. सो दिस इज हैपन अंडर द वैलिडेशन टेस्टिंग. नेक्स्ट वन इज एक्सेप्टेंस टेस्टिंग. ऑल द टेस्टिंग आर परफॉर्म एंड लास्ट वन इज एक्सेप्टेंस टेस्टिंग. सो दिस टेस्टिंग इज हैविंग द टू टाइप्स, अल्फा एंड बीटा टेस्टिंग. वी विल डिस्कस अबाउट द एक्सेप्टेंस टेस्टिंग इन डिटेल इन द नेक्स्ट लेक्चर इन द नेक्स्ट यूनिट. बट हियर what is exactly acceptance testing? So this is conducted by the customer in an effort to exercise all the required features and functions. That means what? Here in this testing the customer is involved. Okay, so these are the various types of testing, and in construction there are a set of coding and testing tasks that are to be performed. Now we will see the coding principle. So coding principle, first principle is preparation principle. First principle kya rahega coding ka? Preparation principle. Before you write one line of code, be sure you understand the problem you are trying to solve. Preparation principle mein kya hoga, jo hamara coding principle ka first principle hoga, before you write one line of the code, before writing any line of the code, be sure, aapko sure kar lena hai kya, अंडरस्टैंड द प्रॉब्लम यू आर ट्राइंग टू सॉल्व. क्या प्रॉब्लम है जो आप ट्राई कर रहे हो सॉल्व करने के लिए. अंडरस्टैंड द बेसिक डिजाइन प्रिंसिपल एंड कंसेप्ट. आपको सारे बेसिक डिजाइन प्रिंसिपल और कंसेप्ट क्लियर होने चाहिए. पिक अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज दैट मीट्स द नीड ऑफ द सॉफ्टवेयर टू बी हिल्ड एंड द एनवायरमेंट इन विच इट विल बी ऑपरेट. जो भी एक पर्टिकुलर प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को सिलेक्ट करना जो आपके सॉफ्टवेयर के रिक्वायरमेंट और एनवायरमेंट को सूट हो रहा है, ऐसे प्रोग्रामिंग लैंग्वेज को आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है. सिलेक्ट अ प्रोग्रामिंग एनवायरमेंट दैट प्रोवाइड द टूल दैट विल मेक योर वर्क इजियर.
एक प्रॉपर प्रॉपर प्रोग्रामिंग एनवायरमेंट टूल को आपको सिलेक्ट करना है जो आपको आपके काम को इजी कर देगा. दैट मींस व्हाट कि आप इजीली अपना अपनी प्रोग्रामिंग कर सकते हो. क्रिएट अ सेट ऑफ यूनिट टेस्ट दैट विल बी अप्लाइड वंस द कंपोनेंट यू कोड इज कंप्लीटेड. साइमल्टेनियसली ड्यूरिंग द कोडिंग यू हैव टू प्रिपेयर द यूनिट टेस्ट ऑल्सो. दैट मीन्स वॉट यूनिट इज नथिंग बट द सिंगल मॉड्यूल. सो जब भी आप डेवलपमेंट कर रहे हो कोडिंग कर रहे हो तो आप साथ में यूनिट टेस्ट भी डिजाइन करते चलो. दैट मीन्स कि जब एक मॉड्यूल कंप्लीट हो जाए सो यू हैव टू टेस्ट दैट मॉड्यूल विद द हेल्प ऑफ यूनिट टेस्ट. सो दिस इज द फर्स्ट प्रिंसिपल प्रिपरेशन. सेकेंड वन इज कोडिंग प्रिंसिपल. सो हमने पहले प्रिंसिपल प्रिपरेशन प्रिंसिपल में क्या देखा, बिफोर राइटिंग एनी कोड यू हैव टू श्योर दैट द 6 to 7 पॉइंट्स. सो दिस इज द प्रिपरेशन प्रिंसिपल. नाउ द नेक्स्ट वन इज कोडिंग प्रिंसिपल. सो कोडिंग में क्या होगा, एज यू बिगिन राइटिंग कोड बी श्योर. जैसे ही आप शुरू करोगे कोडिंग लिखना तो आपको श्योर होना चाहिए. कंस्ट्रेंट यूअर अल्गोरिदम बाय फॉलोइंग द स्ट्रक्चर प्रोग्रामिंग प्रैक्टिस. सिलेक्ट द डेटा स्ट्रक्चर दैट विल मीट द नीड्स ऑफ द डिजाइन. डेटा स्ट्रक्चर को आपको प्रॉपर तरीके से सिलेक्ट करना है जो आपके नीड्स को मीट करे. Understand the software architecture and create the interfaces that are consistent. Software architecture को understand करो और create करो interfaces उसके साथ में. Keep the conditional statement as simple as possible. जो भी conditional statement रहेंगे उसको जितना simple हो सके उतना simple रखने की कोशिश करो. Create a nested loop in a way that makes them easily testable. Nested loop जो रहेगा वो उसको इस तरीके से लिखो कि जो हम easily test कर सके. Select the meaningful variable names and followed other local coding standards. Meaningful variable names को आप use करो यहाँ पे और other local coding standard जो है उसको आप सही तरीके से यहाँ पे use करो. These are the various principles जो हमको follow करना है during writing the code. Writing code that is a self-documenting, जो भी code हम लिख रहे हैं वो self-documenting होना चाहिए. Create a visual layout that is the अंडरस्टैंडिंग. विजुअल लेआउट आपको क्रिएट करना है जो इजीली आप हम लोग समझ सके. नेक्स्ट वन इज वैलिडेशन प्रिंसिपल. हमने सबसे पहले प्रिपरेशन प्रिंसिपल देखा, उसके बाद में राइटिंग कोडिंग. दैट मीन्स जब हम कोडिंग लिखना स्टार्ट करेंगे तब हमको क्या चीज़ें दिमाग में रखना है वो देखा है. और आफ्टर कंप्लीटिंग द कोडिंग नेक्स्ट वन इज वैलिडेशन प्रिंसिपल. दैट मीन्स आफ्टर यू हैव कंप्लीटेड यूर फर्स्ट कोडिंग पास बी श्योर दैट. बिल्ड आर्किटेक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर, रिव्यू द आर्किटेक्चर डिजाइन. आप बिल्ड कर लो आर्किटेक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर और रिव्यू करो आर्किटेक्चर डिजाइन को. बिल्ड अ सॉफ्टवेयर कंपोनेंट, रिव्यू द कंपोनेंट लेवल डिजाइन. यूनिट टेस्ट द कंपोनेंट, कंडक्ट ऑल द यूनिट टेस्ट. यूनिट टेस्ट कर लो आप कंपोनेंट्स को और कंडक्ट कर लो सारे यूनिट टेस्ट जो भी आपने ड्यूरिंग द कोडिंग यूनिट टेस्ट डिजाइन किया होंगे वो सारे यूनिट टेस्ट आप यहाँ पे कंडक्ट कर लो. इंटीग्रेट कंप्लीटेड कंपोनेंट्स इनटू द आर्किटेक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर. जो भी आपका आर्किटेक्चर और इंफ्रास्ट्रक्चर होगा उसमें आप इंटीग्रेट कर लो आपके सारे कंपोनेंट्स को. सो दीज आर द वैलिडेशन प्रिंसिपल्स. नेक्स्ट वन इज टेस्टिंग प्रिंसिपल. वी हैव डिस्कस प्रीवियसली ऑल द कोडिंग प्रिंसिपल. नाउ वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टेस्टिंग प्रिंसिपल बिकॉज इन कंस्ट्रक्शन देयर आर two classes. First one is coding and second one is testing. So we have discussed about the coding principle. Now the next one is testing principle. In a classic book of software testing, Glenn Meister state a number of rules that can serve well the testing objective. Testing is in a process of executing with the intent of finding an error. Testing matlab kya hota hai, is a process of executing with an intended finding an error. एक प्रोसेस होता है जिसको हम एग्जीक्यूट करते हैं किस चीज के लिए, टू फाइंडिंग द एरर. अ गुड टेस्ट केस इज वन दैट हैज अ हाई प्रोबेबिलिटी ऑफ फाइंडिंग एज इट अनडिस्कवर्ड एरर. दिस ऑब्जेक्टिव इंप्लाई अ ड्रामेटिक चेंज इन द व्यू पॉइंट फॉर द सम सॉफ्टवेयर डेवलपर्स. डेविस सजेस्ट अ सेट ऑफ टेस्टिंग प्रिंसिपल्स. फर्स्ट प्रिंसिपल, ऑल टेस्ट शुड बी ट्रेसेबल टू द कस्टमर रिक्वायरमेंट. कौन से प्रिंसिपल सजेस्ट किया हुआ डेविस ने, तो फर्स्ट प्रिंसिपल ये होगा ऑल द टेस्ट शुड बी ट्रेसेबल टू द कस्टमर रिक्वायरमेंट. सारे टेस्ट जो हो रहेंगे वो कस्टमर रिक्वायरमेंट के साथ में ट्रेसेबल होने चाहिए. सेकंड वन, टेस्ट शुड बी प्लान लॉन्ग बिफोर टेस्टिंग बिगिंस. टेस्टिंग स्टार्ट होने से पहले टेस्ट केसेस
टेस्ट क्या होनी चाहिए, प्लान होनी चाहिए. थर्ड वन, द पैरेटो प्रिंसिपल अप्लाई टू द सॉफ्टवेयर टेस्टिंग स्टेटेड सिंपली द पैरेटो प्रिंसिपल इंप्लाइज दैट 80% ऑफ ऑल द एरर्स अनकवर्ड ड्यूरिंग द टेस्टिंग ऑफ लाइकली बी ट्रेसेबल टू 20% ऑफ ऑल द प्रोग्राम कंपोनेंट्स. सो दिस इज वॉट पैरेटो प्रिंसिपल. जो क्या बोल रहा है पैरेटो प्रिंसिपल, क्या बोल रहा है, इंप्लाइज दैट 80% ऑफ ऑल द एरर्स अनकवर्ड ड्यूरिंग द टेस्टिंग, 80% ऑफ एरर्स हमारे अनकवर्ड होनी चाहिए ड्यूरिंग द टेस्टिंग, विल बी लाइकली बी ट्रेसेबल. लाइकली बी ट्रेसेबल कहाँ से, टू 20% ऑफ ऑल द प्रोग्राम कंपोनेंट्स. दैट मीन्स वॉट, 20% ऑफ ऑल द प्रोग्राम कंपोनेंट्स में से 80% ऑफ एरर जो है वो अनकवर्ड होनी चाहिए ड्यूरिंग द टेस्टिंग. दिस इज द पैरेटो प्रिंसिपल. दिस प्रिंसिपल इज ऑल्सो सजेस्टेड बाय द डेविस इन द टेस्टिंग प्रिंसिपल. नेक्स्ट प्रिंसिपल इज टेस्टिंग शुड बिगिन इन द स्मॉल एंड प्रोग्रेस टूवर्ड्स इन द लार्ज. टेस्टिंग स्टार्ट होनी चाहिए फ्रॉम स्मॉल और एंड कहाँ पे होनी चाहिए, टू द लार्ज. Exhaustive testing is not possible. Exhaustive testing possible नहीं हो सकती. The number of the path permutation for even a moderately sized program is exceptionally large. Now, the last phase is software deployment. The deployment activity encompasses three action: delivery, support and feedback. Deployment में क्या होता है, हम hand over करते हैं software को to the customer. इसमें तीन चीजें रहती है, delivery, support and feedback. Because modern software process models are evolutionary in the nature, deployment happens not once, but a number of times as the software moves towards the completion. Following are the deployment principle. Customer expectation for the software must be managed. जो भी customer की expectation रहेगी related with the software, उसको manage करना है. A complete delivery package should be assembled and tested. A complete delivery package हमको assemble करना और उसको test भी करना है. ये हमको याद रखना है ड्यूरिंग द सॉफ्टवेयर डेवलप डिप्लॉयमेंट. अ सपोर्ट रिगमी मस्ट बी एस्टैब्लिश बिफोर द सॉफ्टवेयर इज डिलीवर. सपोर्ट टीम का काम क्या रहेगा, सपोर्ट रिगमी मस्ट बी एस्टैब्लिश. सपोर्ट टीम का काम रहेगा सपोर्ट रेडी कर एस्टैब्लिश करके रखना बिफोर द सॉफ्टवेयर इज टू बी डिलीवर्ड. अप्रोप्रिएट इंस्ट्रक्शनल मटेरियल मस्ट बी प्रोवाइडेड टू द एंड यूजर, जिसको हम यूजर गाइड भी बोलते हैं. अप्रोप्रिएट इंस्ट्रक्शन मटेरियल भी हमको प्रोवाइड करना टू द customer during the deployment. Buggy software should be fixed first, deliver later. जो भी buggy software रहेंगे उसको आप सबसे पहले fix कर लो, after that उसको आप deliver. Now these are the some MSBD question. List all the construction principle, list all the deployment principle. These are the two basic principle question based on the today's lecture topic. Summary of learning क्या होगा, construction practices and deployment principles. That means what we discuss about in the today's lecture about the construction principle and the deployment principle. In the next lecture we will learn the requirement engineering. Thank you.